हेलो दोस्तों, नमस्कार। सर्वहरि रोग आयुर्वेदिक यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम खांसी, नज़ाला, जुकाम या पुराने से पुराने आपको एसनोफिलिया है, सर्दी है, खांसी है, उसको ठीक करने के लिए बहुत ही अच्छा दवा बताने जा रहा हूं, जो ये आयुर्वेदिक प्रोडक्ट है और बहुत सस्ता दवा है। तो फर्स्ट में आइए दोस्तों, मैं दिखा रहा हूं सीतोपलादी चूर्ण। ये सीतोपलादी चूर्ण है। ये सीतोपलादी चूर्ण वैद्यनाथ कंपनी का है और इसका एमआरपी 120 रुपये है। ये आपको 100 ग्राम के पैकिंग में है और इसका अगर कंपोजिशन की बात करें तो इसका कॉम्बिनेशन है मिश्री, बासलोचन, पिपली, छोटी इलायची, दालचीनी, ये सारी जड़ी बूटी को मिला करके एक चूर्ण पाउडर बनाया गया है। जो इसको खाने के लिए मैं विधि बता रहा हूँ। इसको 5 ग्राम यानी आधे चम्मच मध के साथ मिला करके 1 चम्मच मध और 1 चम्मच सीतोपलादी चूर्ण दोनों को मिला करके इसको सुबह और शाम चखना है, यानी जीभ पे रख करके इसका चखना है। और इसको अगर लगातार 2 से 3 महीना आप सेवन कर देते हैं तो आपको पुराने से पुराने कितनों पुराना आपका खांसी हो या नज़ला हो या जुकाम हो, सर्दी खांसी एसनोफिलिया से परेशान हो, तो आपको ठीक कर देगा जड़ से। और दूसर की नंबर में मैं दोस्त बता रहा हूँ एक टीबी जोशांदा। ये टीबी जोशांदा है। ये हमदर्द कंपनी में भी मिलता है और सभी आपको आयुर्वेदिक दवा के दुकान पे मिल जाएगा। ये टीबी जोशांदा आपको शरीर के अंदर पुराने से पुराने बुखार या सर्दी खांसी या कितनों पुराना आपका कफ है या खांसी है, उसको ठीक करने के लिए बहुत ही ये अचूक आयुर्वेदिक जड़ी बूटी है। इसका एमआरपी दोस्तों अलग अलग होती है, लेकिन इसका एमआरपी आपको 18 रुपये से 20 रुपये है और ये 50 ग्राम के पैकिंग में है। इसका कंपोजिशन की बात करें, इसमें बहुत सारी जड़ी बूटी मिला करके बनाया जाता है। तो ये बहुत सारी जड़ी बूटी मिला करके बनाया जाता है, जैसे कि खटमी, मुलेठी, कोबाजी, गुजबंद, उनाव, वंश ये मिला करके बनाया जाता है। इसको सेवन विधि दोस्तों मैं बता रहा हूँ कि इसको 1 चम्मच यानी 5 ग्राम 1 गिलास पानी में 250 ml पानी में इसको उबालें और इसमें आपको स्वाद के अनुसार गुड़, काली मिर्च, 5 दाने काली मिर्च, तुलसी पत्ती और इसको खूब उबाल करके इसको सुबह और शाम 1 कप पिए, आपको जड़ से ठीक कर देगा सर्दी खांसी। तो दोस्तों, ये दोनों दवा आपको मैं दिखा रहा हूँ। इस दोनों दवा अगर लगातार 2 से 3 महीना अगर सेवन कर देते हैं तो आपको जड़ से आपको सर्दी खांसी एसनोफिलिया एकदम ठीक कर देगा। दोस्तों, आप एक बार आजमाइश करें, अवश्य ही आपको लाभ मिलेगा। और मेरा डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सअप नंबर दिया है, वहाँ से आप इसको परचेज कर सकते हैं, ऑर्डर करा करके मंगा सकते हैं। तो मेरा वीडियो देखने के बाद अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर और बेल आइकन का घंटी बजा दे, ताकि मेरा वीडियो